हेलो दोस्तों, तो मैं हूं विकास शर्मा और आज मेरे पास है एक्टिवा 7G न्यू ब्रांड है। वह मुश्किल से अभी 10 दिन हुआ है और ये गाड़ी में आगे व्हील में प्रॉब्लम क्या है, चट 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 करके आवाज़ आ रहा है। जब भी हम गाड़ी चलाते हैं चट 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 चट, जैसे आगे पत्थर फंस जाता है टायर में। तो बहुत सारी गाड़ियों में आपने कभी चलाया होगा, गेस किया होगा। अगर टायर आगे या पीछे टायर में पत्थर फंस जाता है, उसके गैप में कहाँ पे फंस जाता है मैं वो दिखा। यहाँ पे अगर टायर में पत्थर फंस जाता है आगे या पीछे कोई भी, तो चट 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 आवाज़ आता है। वही आवाज़ इस गाड़ी में आ रहा है, लेकिन इसमें मैंने चला के चेक कर लिया, कोई आवाज़ नहीं है। सॉरी, इसमें मैंने चला के चेक कर लिया, लेकिन कोई पत्थर भी नहीं है और आवाज़ भी आ रहा है क्या। तो भाई इसका प्रॉब्लम मैंने आपको दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। गाड़ी कंपनी में भी जाके आई है, तो भाई चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम एकदम माइनर सा है, कोई ज़्यादा नहीं है प्रॉब्लम का है। तो चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। देखो आगे का व्हील मैं घुमा रहा हूँ, देखो आगे का व्हील मैं आपको घुमा के दिखा रहा हूँ कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ है। एक्चुअली में इसमें पत्थर तो नहीं है और प्रॉब्लम कहाँ है, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखो अब इसमें प्रॉब्लम कहाँ है, हवा भरने का वाल्व है। अब वाल्व कहाँ अड़ रहा है, देखो मैं आपको दिखाता हूँ। व्हील घुमाने में तकलीफ़ हो रहा था, इसके लिए मैंने नीचे जैक लगा दिया है। अब मैं आपको इसका व्हील घुमा के दिखा रहा हूँ कि इसमें प्रॉब्लम एक्चुअली में कहाँ है। आपको इसका जो वाल्व है हवा भरने का, वहाँ पे देखो ये कहाँ आ रही है, ब्रेक के टर्न में अड़ रही है। देखो यहाँ आवाज़ आ रहा है, आपको मैं यहाँ से दिखा रहा हूँ। देखो कहाँ अड़ रही है, बार पूरा अड़ रहा है, पूरा यहाँ पे सट जा रहा है। इसके हिसाब से चट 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 आवाज़ आ रहा है। देखो अड़ रहा है, यहाँ देखो यहाँ बैंड हो जाता है। अगर आपको साउंड आ रहा होगा, क्लियर तो दिख रहा है। देखो पूरा यहाँ पे घिस रहा है। तो भाई जो ब्रेक का टर्न है उसमें वाल्व अड़ जा रहा है। देखो कितना बैंड हो जा रहा है, देखो ये पूरा यहाँ पे बैंड हो जा रहा है। इसके हिसाब से चट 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 वहाँ पे अड़ जा रहा है, चट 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 आवाज़ आ रहा है। देखो ये यहाँ पे आपको ये देखो फंस गया, इसके हिसाब से आवाज़ आ रहा है। तो कभी अगर आपका प्रॉब्लम आता है गाड़ी में कि भाई चट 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 आवाज़ आ रहा है, तो आप ये देख लेना, यहाँ पे ये टर्न इसका बैंड होगा, इसके हिसाब से आवाज़ आ रहा होगा, इसको आप सीधा कर लेना। तो चलिए मैं इसको सीधा कर लेता हूँ और फिर आपको दोस्तों, तो इसको मैंने सीधा कर लिया। देखो अब कितना गैप हो गया, अभी आवाज़ आने का कोई चांस ही नहीं है यार। कितना गैप है, पहले उसमें सट रहा था, इसके लिए चट चट चट, जब भी वाल टर्न पे अड़ रहा था तब चट चट आवाज़ आ रहा था। पूरा एक बार घूमता था, चट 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 आवाज़ आ रहा था। तो ये हमारा काम हो गया कंप्लीट। भाई इतने से काम के लिए भाई गाड़ी रखने के लिए कंपनी बोल रही थी, तो ये हमारा प्रॉब्लम हुआ सॉल्व। यार वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर ज़रूर कर देना है, शेयर करना मत भूलना। कभी भी किसी को ये प्रॉब्लम आ सकता है कि ये नॉर्मल प्रॉब्लम है, हर किसी को आ सकता है। चलिए